घना जंगल, सूरज की किरणें पत्तों के बीच से छनकर नीचे गिर रही थीं और हर तरफ एक शांति पसरी थी, जैसे जंगल खुद सांस ले रहा हो। इस गहरे सन्नाटे के बीच जंगल का राजा शेर अपनी गुफा के बाहर आलस से लेटा हुआ था। उसकी सांसें भारी थीं और उसकी आंखों में एक ऐसी थकान थी जो सिर्फ एक राजा ही समझ सकता है। इसी शांति को तोड़ते हुए एक छोटा सा चूहा सूखी पत्तियों के ढेर में खेलते खेलते सीधा जाकर शेर की पीठ पर चढ़ गया। शेर की बंद आंखें धीरे धीरे खुलीं और उनकी गूंजती हुई दहाड़ ने पूरा जंगल हिला दिया। शेर ने चूहे को अपने पंजे में दबोचा और गरजते हुए बोला, मेरी नींद खराब करने की हिम्मत कैसे हुई? क्या तू जानता है मैं कौन हूं? डर से कांपते हुए चूहे ने कहा, मुझे माफ कर दीजिए महाराज, मैं छोटा जरूर हूं, लेकिन शायद किसी दिन मैं आपकी मदद कर सकूं। शेर हंस पड़ा, एक गहरी, भारी, गर्व भरी हंसी। तू मेरी मदद करेगा? जंगल का राजा और तू एक छोटा सा चूहा? लेकिन फिर भी शेर ने उसे छोड़ दिया, क्योंकि कहीं भीतर उसके गर्व के नीचे दयालुता की एक छोटी सी चिंगारी अब भी चलती थी। कुछ दिन बाद जंगल में अफरा तफरी मची हुई थी। शाम ढल चुकी थी और पेड़ों की परछाइयां और भी डरावनी लग रही थीं। शेर एक शिकारी के मजबूत जाल में फंस चुका था। उसकी दहाड़ चारों दिशाओं में गूंज रही थी, पर कोई भी उस लोहे के फंदे को तोड़ नहीं पा रहा था। जंगल के ऊपर बैठा वही छोटा चूहा दहाड़ सुनते ही चौंक गया। उसने आवाज पहचानी, ये तो वही शेर है जिसने मुझे जिंदा छोड़ा था। बिना एक पल गवाए वह तेजी से दौड़ा और शेर के पास पहुंचा। शेर दर्द से कराहते हुए बोला, तुम यहां? ये जाल तुम नहीं खोल सकते, ये बहुत मजबूत है। चूहे ने कुछ नहीं कहा, वह बस जाल की मोटी रस्सियों को अपने दांतों से काटने लगा। धीरे धीरे, धैर्य से, साहस से। हर कुतरने के साथ जाल ढीला होता गया और अचानक एक मोटी रस्सी टूट गई। जैसे ही अंतिम गांठ टूटी, शेर आजाद हो गया। वह चूहे के सामने झुक गया। उसकी आंखों में गर्व नहीं, कृतज्ञता थी। शेर ने कहा, आज तुमने मुझे सिखा दिया कि छोटा होना कमजोरी नहीं और बड़ा होना हमेशा ताकत नहीं। चूहे ने मुस्कुराते हुए